أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون وأولئك هم المفلحون. یہاں سے نکالا. بہرحال یوسف علیہ السلام و السلام کو اب قافلے والے لے کر جا رہے ہیں. اب کوئی مفسر یہ کہہ رہا ہے کہ قافلے کے ایک شخص نے خریدا. بہرحال یوسف علیہ السلام کو لے کر مصر پہنچے, ایجپٹ. اب جب مصر پہنچے تو مصر کے بازار میں ایک بات یہ بھی یاد رکھیے, مصر ایجپٹ اس زمانے میں تاریخی اعتبار سے دنیا کا کیپیٹل سمجھا جاتا تھا. دنیا کی بڑی بڑی تجارتیں, بڑی بڑی منڈیاں اگر کہیں تھی تو وہ مصر میں تھی. تو ظاہر بات ہے یوسف علیہ السلام کو جہاں لے جایا جا رہا ہے وہ دنیا کی سب سے بڑی منڈی ہے. اب جب اس منڈی میں یوسف علیہ السلام کو لے گئے تو یوسف علیہ السلام کے حسن کو دیکھ کر سب پریشان. تو اب جس نے خریدا تھا اس کی بھی رائے ٹپکنے لگی کہ اب یوسف کو بیچنے کے لیے مجھے جو ہے بڑی قیمت مل سکتی ہے, بڑے دام میں میں یوسف کو بیچ سکتا ہوں. اس نے جو دام لگایا یوسف علیہ السلام کا وہ یہ لگایا کہ یوسف علیہ السلام کا جتنا وزن ہو اتنا ہی سونا مجھے چاہیے, یوسف علیہ السلام کے وزن کے برابر مجھے سونا چاہیے. بہرحال کون خرید سکتا تھا, اب اتنی بڑی قیمت رکھی تو ان کو خریدنے کے لیے عزیز مصر, مصر کا افسر وہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ میں یوسف کو خریدوں گا. اب یوسف علیہ السلام والسلام کو مصر کا افسر, مصر کا بادشاہ نہیں, مصر کا بادشاہ نہیں, مصر کا افسر خرید رہا ہے. افسر خرید کر گھر لے جا رہا ہے اور گھر لے جا کر اپنی بیوی سے یہ کہہ رہا ہے اقریبی متوا, اقریبی متوا, عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. یہ کہا کہ میری بیوی اس کو اچھی طرح رکھنا, یہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے, اس کو غلام سمجھ کر نوکر سمجھ کر مت رکھنا, یہ بہت بڑا بچہ ہے اور ہو سکتا ہے ہماری اولاد نہیں ہے تو ہم اس کو اپنا بچہ بنا لیں, ہم اس کو اپنا بچہ بنا لیں. اب یہاں پر ایک بات یہ سمجھیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے تعلق سے دو افراد کھڑے ہیں, دونوں دیکھ رہے ہیں یوسف علیہ السلام کو, ایک افسر بھی دیکھ رہا ہے اور ایک افسر کی بیوی بھی دیکھ رہی ہے. لیکن افسر کی نظر اچھی تھی, کیا تھی اچھی, اس کی نیت اچھی تھی کہ اس بچے کو میں اپنا لڑکا بناؤں گا, اور افسر کی جو بیوی تھی اس کے دل میں کوئی خیال نہیں تھا کہ میں اس کو اپنا بچہ بناؤں گی یا کیا ہوں گی, وہ خالی ذہن تھی یا اس کی نیت میں فضول تھا. اس کے برخلاف حضرت بیوی آسیہ رحمہ اللہ تعالی, ان کے تعلق سے آپ دیکھیے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لایا گیا, صندوق کھولا گیا, تو اس وقت کس نے جملہ کہا تھا, اس وقت جملہ کہنے والی بی بی آسیہ تھی. بی بی آسیہ نے کہا تھا لا تقتلو, لا تقتلو, اس کو قتل مت کرو, عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا, اس کو ہم اپنا بچہ بنائیں گے. اچھی نیت سے دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو ایمان عطا فرمایا, اور یہاں اس عورت نے اچھی نیت سے نہیں دیکھا تو اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا وہ آگے قرآن بیان کر رہا ہے. معلوم یہ ہوا ایک ہی چیز ہے لیکن کوئی اچھی نظر سے دیکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے فیصلے بھی اچھے ہوتے ہیں. وہ فراست کی بات ہوتی ہے کہ اس کی فراست ایسی تھی افسر کی, کہ افسر کی فراست نے تار دیا تھا کہ یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے, اس لیے افسر نے یہ جملہ کہا. وہاں بی بی آسیہ نے تار دیا تھا کہ یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے, اس لیے انہوں نے اچھی نگاہ سے دیکھا, اللہ کے یہاں سے فیصلے بڑے ہوئے. فراست بہت بڑی چیز ہوتی ہے, جس کو مل جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی زندگی کے ہر مرحلے میں اسے کامیاب فرماتے ہیں. ہمارے اکابرین کو اللہ نے عجیب و غریب فراستیں عطا فرمائی تھی. حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو کون نہیں جانتا, اللہ نے ان کو کیسی فراست عطا فرمائی تھی. ایک مرتبہ مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے اپنے شاگردوں کے ساتھ, ایک عورت آئی, اسے مسئلہ پوچھنا تھا حیض کے تعلق سے.
लेकिन जाहिर बात है अब शर्म आ रही थी, हर्ष का मसला कैसे पूछूं। तो अब वो औरत घर गई और एक सेब लेकर आई, सेब दिया इमाम आजम रहमतुल्लाह अली को, इमाम आजम रहमतुल्लाह अली ने सेब काटा और दे दिया वापस। जलाबा कह रहे हैं कि हजरत अगर सेब आता तो खाने के लिए आता, ये काट कर आप वापस भेज रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आया। तो हजरत ने कहा कि बात ये थी कि ये औरत हैज का मसला पूछने के लिए आई थी, लेकिन शर्म के मारे हैज का मसला नहीं पूछ सकी, तो वो घर से ऐसा सेब ले आई कि जिसमें सुर्खी बहुत कम थी, हल्का सुर्ख सेब था। वो आकर मुझे ये कह रही थी कि इमाम मेरा जो खून अभी आ रहा है वो हल्का सुर्ख आ रहा है, तो क्या मैं पाक हो जाऊँ या पाक न हो, अभी भी मैं नापाकी की हालत में हूँ। तो मैंने सेब काट कर उसे सफेदी दिखलाई और उसे ये कहा जब तक तेरा खून सफेद ना हो जाए उस वक्त तक तू पाक नहीं हो सकता। कि इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह, और फिर वो लोग ये कहे कि इमाम आजम ने जो समझा वो गलत समझा, कैसे हमें बर्दाश्त हो सकता है। अब अंदाजा, हम लोग तो एहसान फरामोश नहीं है, हम पर अगर किसी ने एहसान किया हो, और सबसे बड़ा एहसान तो इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह का है कि जिन्होंने इतना बड़ा बिजनेस होने के बावजूद आपकी फैक्ट्री में एक वक्त में 300 नौकर काम करते थे। आपके कपड़े की फैक्ट्री थी, कपड़े की फैक्ट्री में 300 नौकर एक वक्त में काम करते थे, इतना बड़ा बिजनेसमैन, लेकिन उसने अपने बिजनेस को अलग करके उम्मत के लिए अपने आप को वक्फ किया कि उम्मत को अगर कुरान समझने की जरूरत पड़ेगी तो उम्मत कहाँ जाएगी, उम्मत को हदीसें समझने की जरूरत पड़ेगी तो उम्मत कहाँ जाएगी, इसके लिए रात दिन एक करके उम्मत के सामने मसाइल रखे, कुरान और हदीस को खोल खोल उम्मत के सामने बयान किया। इतना बड़ा इमाम, उसका इतना बड़ा एहसान हो और हम उस इमाम आजम रहमतुल्लाह अली के एहसान को भूल जाए, ये तो नहीं हो सकता, ये कभी नहीं हो सकता। इसलिए जो लोग इमाम आजम को, इमाम मालिक के और इमाम शाफई के और इमाम अहमद इब्ने हंबल के एहसान को भूल जाते हैं वो गुमराही के रास्ते पर चलते हैं, गुमराह हो चुके हैं, जाकर देखो गुमराह हो चुके हैं। इनका हाथ शैतान ने थाम लिया है, शैतान के सिवा कोई नहीं है इनका हाथ थामने वाला। इसलिए समझो कि इतने बड़े बड़े इमाम जो गुजरे हैं अल्लाह ने उनको फिरासत अता फरमाई थी, ऐसे ही वो गलत मसला हमारे सामने नहीं रख दिया है, वो तो कुछ गलत काम हमारे होते हैं इमाम आजम को जो बदनाम करते हैं। मिसाल के तौर पर हम लोग फजर की नमाज के वक्त, मसला याद आया तो मसला सुना दूं, फजर की नमाज खड़ी होती है तो जमात खाने में बहुत से लोग आकर सुन्नत पढ़ते हैं, आपने देखा होगा, और मसला ये बयान करते हैं कि इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ मसला ये है कि किसी को कायदे अखीरा मिलने की उम्मीद हो तो वो सुन्नतें पढ़ सकता है, सुन्नतें पढ़ने के बाद वो फर्ज में शामिल हो, ये मसला आम तौर पर हम लोग सुनते हैं। हालांकि इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह का मसला आलमगीरी में लिखा हुआ है, आलमगीरी में मसला ये है कि अगर आपकी सुन्नत बाकी है और आपको यकीन है कि मुझे कायदा अखीरा मिल जाएगा तो जमात में सुन्नत पढ़ना मकरूह है, क्योंकि ये जमात की मुखालफत है, जमात की मुखालफत कर रहे हो। आप ऐसी जगह में पढ़ो जहाँ लगता ना हो कि आप जमात की मुखालफत कर रहे हैं, जमात का विरोध कर रहे हैं। लेकिन हम लोग तो कोई इस कोने में कोई उस कोने में, कोई गैर मुस्लिम आवे देखे ये क्या हो रहा है, ये कुछ लोग एक साथ नमाज पढ़ रहे हैं, वो अलग नमाज पढ़ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इस्लाम को वो समझ नहीं पाएगा। और ये हुआ क्यों, हमने इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह की तरफ निस्बत गलत की, इमाम आजम की यहाँ ये मसला है, इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह की यहाँ ये मसला नहीं, ये मसला इस तरह है। इसलिए वो जो है नौजवानों को पकड़ देगा, इधर आओ, क्या हुआ, कल एक हदीस है ना, क्या हदीस है, इदा उकीमत अस्सला फला सलात इल्ला अल-मक्तूबा, क्या हदीस पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब नमाज खड़ी हो जाए तो फर्ज नमाज के सिवा कोई नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। देखो ये देखो मस्जिद में नमाज पढ़ रहा है और हुजूर की हदीस की मुखालफत कर रहा है। अब वो नौजवान कश्मकश में है कि क्या जवाब दूं, क्या जवाब दूं इनको। इसलिए इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह को बदनाम मत करो, कोई मेरे बाप को बदनाम करे तो बर्दाश्त नहीं होता, क्यों, मेरे बाप का एहसान है। तो इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह को मेरी वजह से कोई बदनाम करे तो मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ। इसलिए इमाम आजम रहमतुल्लाह अलैह की तरफ निस्बत करके बहुत सारे मसाइल ऐसे चलाए गए हैं, ये भी एक मुस्तकिल साजिश रही है, या इमाम साहब की बात को समझ ना सके हैं इसलिए इमाम साहब की तरफ निस्बतें गलत हुई। बहरहाल बात ये कर रहा था कि अब उस बच्चे की परवरिश का मामला आया, बच्चे की परवरिश शुरू हुई। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम वहां पल रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, जुलैखा
जो अफसर की बीवी थी वो देख रही थी यूसुफ अलैहिस्सलाम नौजवान हो चुके हैं और यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न, यूसुफ अलैहिस्सलाम की अदाएं अजीबोगरीब, जाहिर बात है आगे आखिर नबी बनने वाले थे तो अल्लाह ताला ने उनको कैसी हदायत दी होगी, आपका किरदार कितना साफ रहा होगा, आपके कैरेक्टर कितने खूबसूरत होंगे। तो अब ये फिदा हो गई हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर। अब इसके दिल में बार बार एक बात आ रही है कि मैं इसके साथ अपनी ख्वाहिशात किस तरह पूरी करूं, इसके लिए मुझे कुछ करना चाहिए। तो अब एक दिन उसने मौका पाकर सारे दरवाजे बंद कर दिए, सारे दरवाजे बंद कर दिए। कुरान करीम कह रहा है वरावदत कुल्लती हुवा फी बैतिहा अन नफसी वगल्लकत अलअबवाब वकालत हैत लक वकालत हैत लक قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون। قران کا انداز دیکھیے، قران یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ زلیخا نے یا اس کا دوسرا نام راحیل بتلایا گیا ہے کہ زلیخا نے یا راحیل نے یوسف علیہ السلام کو ورغلایا، قران کہہ رہا ہے اس عورت نے ورغلایا جس کے گھر میں یوسف علیہ السلام تھے۔ قران یہاں بھی غیبت کرنے کو منع کر رہا ہے، वो औरत जिसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को वरगलाया था कुरान उसका नाम ले सकता था और नाम इतना मुख्तसर चार पांच लफ्जों में आ जाता, लेकिन कुरान कह रहा अल्लज़ी हुवा फी बैतिहा, इतना बड़ा सेंटेंस कुरान इस्तेमाल करके हमें सबक दे रहा है कि अगर तुम किसी को गुनाह में मुलव्वस देखते हो तो उसका नाम पब्लिक के सामने मत लाओ, अगर उसकी इसलाह भी मतलूब है तो बस एक आम बात करो, किसी का नाम लेकर बात मत करो। हम लोग किसी की गलती देखते हैं तो हम लोग इसलाह करने जब बैठते हैं तो उसका नाम लेते हैं, और बहुत से लोग तो इसलाह मकसूद नहीं होती, बस मजे और तबसरे होते हैं और कुछ नहीं होता, उस वक्त नाम लेते हैं। कुरान करीम मना कर रहा है कि नहीं नहीं, अगर आप किसी को गुनाह में मुलव्वस पा रहे हैं तो फिर आप उसका नाम मत लीजिए। बहरहाल कुरान ने नाम नहीं लिया, ये कहा जिस औरत के घर में यूसुफ थे उस औरत ने यूसुफ को वरगलाया और दरवाजे बंद करने के बाद ये कहा कि यूसुफ अब मुझसे अपनी जरूरत पूरी करो, अब मुझसे अपनी जरूरत पूरी करो। यहाँ नौजवान बैठे हुए हैं, वो औरत कोई गरीब औरत नहीं थी, कोई मामूली औरत नहीं थी, अफसर की बीवी थी। जाहिर बात है अफसर ने जिस औरत का इंतखाब किया होगा अपनी जात के लिए वो हुस्न जमाल में अपनी मिसाल आप होगी, और जाहिर बात है हुस्न खूबी और उसके अंदर क्या क्या रानाइयाँ होगी, किस दिल रुबा अंदाज में उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलाया होगा। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले जो जुमला कहा वो जुमला क्या कहा, माद अल्लाह, अल्लाह की पनाह में आना चाहता हूँ। ये नहीं कहा मुझे अपनी जात पर भरोसा है कि मैं गुनाह से बच जाऊंगा, फौरन कहा माद अल्लाह, ए अल्लाह मैं आपकी पनाह में आना चाहता हूँ, इस औरत ने मुझे गुनाह की तरफ बुलाया है और उसने दरवाजे तक बंद कर दिए हैं, अब मेरे लिए कोई रास्ता नहीं है, अब मैं तुझसे मदद मांगता हूँ। अजीब नुक्ता है यहाँ, आप जब किसी जगह फंसते हैं तो आप अल्लाह की सिफात को इस्तेमाल करते हैं, किसी जगह फंसते हैं तो आप कहते हैं या रहमान या रहीम, लेकिन जब आप अल्लाह की पनाह में आना चाहते हैं तो उस वक्त आप सिर्फ बोलते हैं आप सिर्फ अल्लाह का नाम इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह की सिफत इस्तेमाल नहीं करते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ये कहना चाहते हैं कि शैतान मेरा जाती दुश्मन है, इसलिए तुम मेरा जाती नाम लो, शैतान मेरा जाती दुश्मन है, मेरा जाती नाम लो, मेरा सिफाती नाम मत लो, अब मैं इसके लिए काफी हो जाऊँगा। बहरहाल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा, जब अल्लाह को पुकारा और फौरन जब दौड़े तो अल्लाह तबारक व तआला ने दरवाजे खोल दिए। इससे उलमा ने यहाँ से एक मसला निकाला कि कोई इंसान गुनाह में मुलव्वस होने का खतरा महसूस करे तो उसकी जिम्मेदारी है कि वो गुनाह से भागने की कोशिश करे, वहाँ खड़ा ना रहे मायूस होकर कि अब मैं क्या करूँगा। अब माहौल ऐसा है, मुसलमान कहते हैं ना कि भाई क्यों यहाँ तुम पढ़े रहे, क्या करो भाई, माहौल ऐसा है, औलाद बिगड़ रही है तो भाई कुछ करो, का माहौल ही ऐसा है तो चले जाओ यहाँ से, माहौल छोड़ दो, औलाद की हिफाजत तो तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये कौन सा बहाना है कि माहौल ऐसा है, माहौल ऐसा है तो माहौल को यहाँ से छोड़ दो।
और अलीमिया नदवी रहमतुल्लाह अलैह तो अजीब जुमला कहा करते थे कि लोग ये कहते हैं कि एक गंदी मछली तालाब को खराब कर देती है। फरमाते थे मुझे इस मसल से इत्तेफाक नहीं, उलमा महजूज होंगे, उलमा जानते हैं। हजरत ने फरमाया कि तालाब के अंदर इतनी ताकत होनी चाहिए कि वो गंदी मछली को बाहर फेंक दे। वो गंदी मछली क्या तालाब को खराब करे, वो हजरत थे। तो हजरत हमेशा कहा करते थे हम लोग ये कहते हैं माहौल खराब है, माहौल खराब है, हमारे अंदर इतनी ताकत होनी चाहिए कि हम माहौल को संवार दें, और अगर हम नहीं कर सकते हैं तो हम अपनी औलाद को लेकर वहां से हट जाए, वहां से अलग हो जाए, जहां हमारे औलाद की हिफाजत हो सकती है वहां चले जाए। यूसुफ अलैहिस्सलाम भागे, इन्नहुला युफ्लिहुस्सालिहून, क्या फरमाया उस औरत से, मेरा रब, रब से यहां मुराद अल्लाह नहीं है, जिसने मेरी तरबियत की यानी जिस अफसर ने मेरी तरबियत की उसने इतने एहसानात मुझ पर किए, मैं उसका एहसान फरामोश बंदा नहीं हो सकता हूँ, इसलिए मैं तेरे साथ गलत काम नहीं कर सकता हूँ। अकली वजह बयान की, ये नहीं कहा मैं अल्लाह से डरता हूँ, वो तो अल्लाह से मामला हुआ, लेकिन जब औरत से बात कर रहा है तो दुनियावी एतबार से अकली बात कर, इतना एहसान का मामला किया है और मैं उसके साथ ऐसा काम करूं, ऐसा हो सकता नहीं है। एक औरत और एक अफसर दोनों काफिर हैं, लेकिन एक काफिर के एहसान को नहीं भूल रहे हैं, ये शान होती है नबी की, ये शान होती है एक मोमिन की। मुसलमानों देखो मेरे आका की सीरत को पढ़ो, मेरे आका की सीरत को पढ़ो। एक मर्तबा मुतईम ने आका पर एहसान किए थे, दो एहसान किए थे। एक एहसान तो ये किया था कि शियाबे अबी तालिब में आपको जब जो है हिसार में रखा गया, आपको बंद कर दिया गया, तो आपको वहां से निकालने में मुतईन ने मदद की थी। नंबर दो, जब आप ताइफ से वापस आए थे, मक्का में जब दाखिल होना चाहते थे, उस वक्त मक्का में दाखिल होने के लिए जिसने मदद की थी वो मुतईन थे। इनके एहसान थे आका पर। तो जब बदर का वाकया पेश आया, तो बदर के वाकये के मौके पर मुशरिकीन मक्का के 70 आदमी गिरफ्तार कर लिए गए थे, कैदी बना लिए गए थे। तो मुशरिकीन मक्का ने मुतईम के बेटे हजरत जुबैर इब्ने मुतईम रज़ियल्लाहु अन्हु, जो उस वक्त मुसलमान नहीं थे, उनको भेजा था और ये कहा कि जाओ और मोहम्मद से ये कहो कि मोहम्मद हमारे कैदियों को छोड़ दे। जब हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को आते हुए देखा, जो उस वक्त मुसलमान नहीं थे, तो कहा तेरा बाप अगर आज आया होता तो मैं सारे कैदियों को रिहा कर देता, तेरे बाप का मुझ पर एहसान है, तेरे बाप का मुझ पर एहसान है। उबै बिन सलूल कट्टर मुनाफिक, पक्का मुनाफिक, लेकिन उसका एक एहसान था। क्या एहसान था? उसने अपना कुर्ता मुबारक, उसने अपना कुर्ता दिया था। किसको दिया था? हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को, जो हुजूर के चचा थे। हुजूर पर एहसान नहीं था, हुजूर के चचा पर, हुजूर के कहने के बुनियाद पर एहसान किया था। तो आका ने उसके साथ क्या मामला किया कि जब वो मरा है तो आका ने कहा ये मेरा कुर्ता मुबारक ले जाओ और उबै बिन सलूल के ऊपर डाल दो। आप अंदाजा लगाइए, एक काफिर वो एहसान करता है तो मेरे आका उसके एहसान को भूलते नहीं है। मेरे भाइयों, मेरे रब ने हम पर कितना एहसान किया मैं सोचने की जरूरत है। वो तो हमारा सबसे बड़ा मोहसिन है, उस रब को हम भूल जाए ये नहीं हो सकता, उस रब के एहसान को हम भूल जाए ये नहीं हो सकता। इसलिए मेरे भाइयों, आज की इस मजलिस से जब उठो तो उठने से पहले रब से मामला साफ करके उठो कि मेरा अल्लाह आपके बे इंतहा एहसान मुझ पर है, अब तक मैं आपके एहसान को भूलता रहा, लेकिन आज मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप अब आइंदा आपके किसी हुक्म को नहीं तोड़ूंगा, आइंदा मैं आपके हर हुक्म पर चलूंगा, आपके लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार हो। मेरा रब तू मेरे साथ आफियत का मामला फरमा। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।